رفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك. حاضر المجلس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين، ما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. آئیے گفتگو شروع سے قبل، سب سے پہلے آقائے نامدار مدینے کے تاجدار العالم کے مالک و مختار نائب پروردگار، بے قصوں کے قص، بے بسوں کے بس، بے سہاروں کے سہارا، بے چاروں کے چارا، نازش دو جہاں، رحمت مصطفیٰ، رحمت مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس و قرآنی بارگاہ میں درود و سلام کے گلدستے پیش کریں پڑے گا. سیدنا ربنا محمد وعلى آله وآله وصحبه وسلم. حضرات محترم، ہمارے معاشرے کے اندر ایسا لگتا ہے کہ ہم صرف رمضانی مسلمان تھے. کیا تھے؟ رمضانی مسلمان. رمضان چلا گیا، اب مسلمانوں کا بھی پتہ نہیں کہ کہاں چلے گئے. اب مسجدیں چیخ چیخ کے پکار رہی ہیں، مسلمانوں کدھر ہو؟ مسجدیں مرثیہ خواہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. ایک مہینے کے لیے ہم مسلمان ہوتے ہیں، باقی 11 مہینے ہم مسلمان نہیں ہوتے. حضرات محترم، کتنے افسوس کا مقام ہے، کتنے تعجب کا مقام ہے کہ جو مسلمان رمضان المبارک میں ٹوپی سر پہ رکھ کے اللہ کی عبادت کرتا تھا، اب وہ مسجدوں سے دور ہو چکا ہے، اب وہ بازاروں کی زینت بن چکا ہے، اب وہ چوک اور گلیوں کا حضرات محترم ایک کھڑا ہونے والا انسان بن چکا ہے کہ اب اس کو مسجد سے کوئی تعلق نہیں ہے. بہر کیف، یہ ایک نصیحت تھی جو میں نے آپ کو کر دی. ہمارے معاشرے کے اندر ان اور سوسائٹی ایک بہت بڑی ڈیزیز پنپ رہی ہے، اور اس ڈیزیز کا نام ہے جیلیسی. کیا ہے؟ جیلیسی. جیلیسی سمجھتے ہیں آپ؟ واٹ از جیلیسی؟ جیلیسی کو کہتے ہیں حسد. کیا کہتے ہیں؟ حسد، حقد. یہ اتنی بڑی بیماری ہے، الا ماشاءاللہ جتنی مردوں کے اندر موجود ہے اس سے زیادہ بدرجہ اتم عورتوں کے اندر موجود ہے. مردوں کے اندر تو ہے ہی، اگر کوئی گاڑی لے لے نا گاڑی، تو دل کے اندر فوراً حسد پیدا ہو جاتا ہے، یار اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے، اس نے گاڑی کیسے لے لی، ایکسیڈنٹ ہو جانا چاہیے، اس کا ٹائر پنچر ہو جانا چاہیے. حسد ہے یہ، حسد. اور اگر گھر کی عورت کسی دوسرے کو اگر بیوہ کا لباس پہنے ہوئے دیکھ لے تو بس خیر نہیں ہے پھر شوہر کی، جب تک اس کی جیب سے بیوہ کا سوٹ نہ نکال لے تب تک اس کو چین نہیں آئے گا. انہوں کیسا پہن لی، مجھے بھی یہ چھونا، مجھے بھی. اور بیوہ کا ہی ہونا، اگر دوسرے برانڈ کا لائے تو تمہاری خیر نہیں ہے. اٹ از اے حسد. کیا ہے؟ حسد. دوسرے کا گھر دیکھا، بس دل کے اندر حسد پیدا ہو گیا، بلڈنگ بنا لیا یار، اے کچھ نہ کچھ غلط کام کر رہا ہوگا، کوئی دو نمبر ہی ضرور کر رہا ہوگا، سٹے بازی کھیل رہا ہوگا، بڈی لے رہا ہوگا، بس دل کے اندر حسد پنپنے لگا. بلڈنگ دیکھی تو حسد، رینج روور دیکھی تو حسد، مسیم و بتی دیکھی تو حسد،
गाड़ी देखी तो हसद, और हसद आप जानते हैं क्या है, व्हाट इज हसद, हसद क्या है, हसद ईमान को इस तरह खाता है जिस तरह आग लकड़ी को खाती है। हसद ईमान को इस तरह खाता है जिस तरह आग, जरा जोर से बोलिए, लकड़ी को खाती है। हजरत मोहतरम, ये डिसीज इतनी बड़ी डिसीज है कि इस डिसीज से 99% मर्द हो या औरतें, सब इसके अंदर मुब्तला है। हर मर्द और औरत इस हसद के अंदर मुब्तला है, इसीलिए तुम्हारी और मेरी रूहानी तरक्की नहीं हो रही है। ये जो दुआओं का ना कबूल होना किस बुनियाद पे है, ये हसद दिलों के अंदर जन्म ले चुका है। ये परेशानियों का बरसना किस लिए है, हसद दिल के अंदर जन्म ले चुका है। खड़े होते हैं नमाज में, दिल होता गोश्त वाले की दुकान की तरफ। खड़े होते हैं नमाज में, दिल होता है दूध के दुकान वाले की तरफ। सर सजदे में है, दिल बाजार में है। वजह क्या है, दिल के अंदर हसद पैदा हो गया। वरना अगर ये दिल हसद से पाक होता तो तू अल्लाहु अकबर कहता और रब के कुर्ब में और जलवों में पहुंच जाता। हज़रात मोहतरम, ईमान तो ये है कि जब इंसान अल्लाहु अकबर कहे तो फिर वो रब के कुर्ब में और अल्लाह के जलवों में पहुंच जाए। हमारी सोसाइटी हसद से भर चुकी है। किसी पैसे वाले को देखा तो हसद, किसी रेपुटेशन वाले को देखा तो हसद। हजरत मोहतरम, काश काश अगर तुम हसद की जगह अगर तुम शुक्र करते और हसद की जगह तुम्हारी जबान पे ये होता कि ऐ मौला तूने इसे गाड़ी दी है और गाड़ियों से नवाज और मुझे भी गाड़ी से नवाज दे, बस तुम्हारा ये शुक्र करना तुम्हारी नेमत में इजाफा कर देता। हजरत मोहतरम, आप जानते हैं हसद कितनी बड़ी बीमारी है। आप कुरान तो पढ़ते होंगे, सूरतें भी आपको याद होंगी, वमिन शर्री हासिदिन इज़ा हसद आता नहीं कुरान में, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक वमिन शर्रि गासिदिन इज़ा वक़ब वमिन शर्रि नफ्फाथाति फिल उक़द वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। हज़रात मोहतरम, अल्लाह फरमाता है पनाह मांगो पनाह हसद करने वाले के हसद से। कुरान खोल के बयान कर रहा है, पना मांगो किससे, हसद करने वाले के हसद से। हजरात मोहतरम, ये हसद इंसान को तबाह कर देता है, हसद इंसान को बर्बाद कर देता है, हसद इंसान को जहन्नम के दहकते हुए शोलों में ले जाकर के फेंक देता है। हसद से बचिए और शुक्र करने की आदत डालिए। हजरात मोहतरम, अगर देखना है तो अपने आप में इल्म वाले को देखिए, अपने से ऊपर वाले को मत देखिए। अगर किसी को देखते भी हो तो आप उसके लिए दुआ करिए और अपने लिए भी दुआ करिए, मौला तूने इसे दिया है मुझे भी नवाज दे। हजरात मोहतरम, हसद करने से कभी इंसान कामयाब नहीं हो सकता, कभी अल्लाह की रहमत नहीं पा सकता। हजरात मोहतरम, आपको चेक करना ना चेक, आपको अपने आप को चेक करना है कि आपके दिल के अंदर हसद है या नहीं, तो चेक कर लेना अभी जाके। हजरात मोहतरम, देखना किसी को, किसी पैसे वाले को या किसी ऐसे दोस्त को जो तुम्हारे से आगे बढ़ चुका है या तुमसे तरक्की करके बामे उरूज को पहुंच गया है, बस उसे देख करके दिल में अगर जलन पैदा हो तो समझ लेना कि मेरे दिल में हसद है। और अगर उसे देख के शुक्र के जुमले निकले अल्लाह की बारगाह में, अल्हम्दुलिल्लाह मौला तुझे तूने इसे जितना नवाजा है इससे ज्यादा नवाज दे, तो समझ लेना कि दिल हसद से पाक है। 99% इन अवर सोसाइटी इस डिसीज की मरीज हो चुकी है। और आप जानते हैं हसद से क्या पैदा होता है, आप तो शायद मेडिकल पढ़ते नहीं, साइंस आप पढ़ते नहीं, जरा सा फेसबुक पढ़ लेते हैं बस, उसके बाद तो आप कुछ पढ़ते नहीं। जरा पढ़िए, आज की नई रिसर्च है, नई जेलिसी से
से क्या क्या पैदा होता है? जेलिसी से एंग्जाइटी पैदा होती है, जेलिसी से शुगर पैदा होता है, जेलिसी से इंसान के अंदर के ऑर्गन खत्म होने लगते हैं। हजरात मोहतरम, कितनी बड़ी बीमारी है हसद। आज की रिसर्च पढ़िए तो आपको मालूम चलेगा, हजरात मोहतरम 100 में से 70-75% आदमी आज एंग्जाइटी का मरीज है। हजरात मोहतरम 50% तो ऐसे हैं कि जब तक वो नींद की गोलियां ना ले उन्हें नींद नहीं आती है। सबसे ज्यादा बिकने वाली मार्केट में गोली अगर कोई है तो एंग्जाइटी की है। ये क्यों पैदा हो रहा है? हसद करने से पैदा हो रहा है। शुगर क्यों पैदा हो रही है? हसद करने से पैदा हो रही है। इसलिए शुगर कब पैदा होती है? जब जिस्म के अंदर हजरात मोहतरम ऐसे ऑर्गन्स हैं जब वो चीज बनाना बंद कर दे तो शुगर पैदा होने लगती है। और आज की रिसर्च के अंदर ये चीज पाई गई है कि जो इंसान जलिसी करता है, हसद करता है, उसके अंदर के ऑर्गन्स खत्म होने लगते हैं। हजरात मोहतरम, इसलिए जरूरत इस बात की है कि अपने दिलों के अंदर से हसद को निकालें। जो दिल हसद से पाक हो जाता है वो जन्नती हो जाता है। जरा जोर से कह दो, जन्नती हो जाता है। जो दिल हसद से पाक हो जाता है वो क्या हो जाता है? जन्नती हो जाता है। बस अब यहां रुकिए, मैंने पिछले जुमे को एक वाकया छोड़ा था, जरा उसको पूरा करके फिर अपनी बात की तरफ आता हूं। अर्ज कर रहा था मैं पिछले जुमे, अगर आप लोग हो तो, एक गोरे की बात हो रही थी, गोरा, एक गोरा लंदन से चला हमारे मुल्क के पड़ोस में। क्या करने आया? नबी की सीरत पढ़ी इसने, और नबी की सीरत में नबी की मेराज भी पढ़ी। तो अब इसके दिल के अंदर ख्याल अंगड़ाइयां लेने लगा, आया ऐसे कैसे हो सकता है कि एक ही रात में कोई एक बशर जमीन से चले भी, आसमान का चक्कर लगाए भी, अर्श आजम से ऊपर काबा कौसैन की मंजिलों तक पहुंचने के बाद एक ही रात में जमीन में वापस आ जाए, ऐसा कैसे हो सकता है? ये पॉसिबल ही नहीं है। अच्छा, गोरे क्या है, जब तक वो किसी चीज का एक्सपेरिमेंट ना कर ले तब तक वो किसी बात को एक्सेप्ट नहीं करते। हजरात मोहतरम, ये तो हम ही है ना, सुनी सुनी बातों को एक जरा सुई के नाके के बराबर भी अगर कोई बात हो ना तो उसको फावड़ा बना दिया जाता है, उसकी तहकीक नहीं की जाती। ये तो मुसलमानों का सेवा है कि सुनी सुनी ही बात को हजरात मोहतरम बात का पतंगड़ बना देते हैं। गोरे कभी सुनी सुनी बात पर अमल नहीं करते जब तक के वो किसी चीज का एक्सपेरिमेंट ना कर ले। सीरत तो पढ़ ली इसने और दिल के अंदर ख्याल भी है कि कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाऊंगा, मगर दिल बेचैन है कि एक ही रात में एक बशर, एक इंसान, वो भी आसमानों का चक्कर लगा के जमीन पे वापस आ गया, ऐसा कैसे हो सकता है? हाउ इज इट इम्पॉसिबल? कैसा पॉसिबल है ये? हजरात मोहतरम, लंदन के अंदर, मैनचेस्टर के अंदर, डर्बी के अंदर तमाम उलमा से राब्ता किया। अब हर आलिम हदीस के मुताबिक, कुरान के मुताबिक जवाब दे, लेकिन उस जवाब को ये माने तो, लेकिन दिल की तशफी नहीं हो रही है। हजरत मोहतरम, वहां पे कोई दीवाना था, उसने कहा कि जा दाता की नगरी लाहौर चला जा। हजरत मोहतरम अब ये चला, मुल्क पाकिस्तान आया, घूमने लगा, तमाम मशाइख से, तमाम उलमा से मिला। अब हर आलिम उसको कुरान का जवाब दे और हदीस का जवाब दे, अभी उस बात को एक्सेप्ट तो करे, लेकिन इसका दिल अभी भी बेचैन है कि काश कोई एक्सपेरिमेंट करके दिखा देता तो दिल को सुकून मिल जाता। हजरत मोहतरम, अब आलिम आलिम होता है, आरिफ आरिफ होता है। हजरत मोहतरम, अब इसका दिल बेचैन है कि करूं तो क्या करूं, किसी के पास एक्सपेरिमेंट नहीं मिल रहा है। हजरत मोहतरम, इसको जो लेके आए थे मुल्क पाकिस्तान, दाता की नगरी लाहौर, वो कहने लगे चलो तुम्हें दाता की नगरी लाहौर घुमाते हैं। हजरत मोहतरम अब ये चला, हजरत दाता गंज बख्श अली हजरेरी रदी अल्लाह तआला के मदार मुबारक के करीब आया। जैसे ही टैक्सी से उतरा, उतरने के बाद दो कदम आगे बढ़ा, सामने रोज़ाए मुबारक है। एक शख्स फटे पुराने लिबास में, बाल गर्द आलूद हैं, अपने हाथ में एक कप उठाए हुए इसके करीब आया और करीब
पाने के बाद कहा लो ये पानी पी लो। हजरत मोहतरम जैसे ही इसने वो कप पकड़ा उसके अंदर पानी था, लबों से लगाया, पीते ही बेहोश होके जमीन पे गिर गया। जब इसको होश आया तो इसने उस शख्स को तलाश करना चाहा जिस शख्स ने इसको पानी दिया था। हजरत मोहतरम अब ये तलाश करने लगे तो वो शख्स इसको नहीं मिलते। साथ में जो आए थे उन्होंने कहा आखिर माजरा क्या है? कहने लगा जिस सवाल के जवाब में लंदन से चला था वो सवाल का जवाब मुझे इस कप ने दे दिया है। पूछने वालों ने पूछा आखिर तुझे सवाल का जवाब कैसे मिल गया? कहा ये कप देख रहे हो ना, ये कप वही कप है जिस कप में लंदन में अपने बेडरूम में बैठ करके मैं पानी पीता हूं। जब वो कप लंदन से चश्मे जदन में यहां आ सकता है तो तुम्हारे और मेरे नबी चश्मे जदन में आसमान से जमीन पे भी वापस आ सकते हैं। हजरत मोहतरम तो गोरे जो होते हैं ना वो बिना एक्सपेरिमेंट के नहीं मानते। उसने वही कलमा पढ़ा, कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ। उसकी कब्र भी दाता की नगरी लाहौर में हजरत दाता गंज बख्श अली हिजवेरी रदी अल्लाह ताला अन्हु के मजार के करीब में वो दफन हुआ। हजार हा रहमतें उसकी कब्र पर जलवगर हों कि एक औलिया इकराम की कब्र के करीब में उसको दफन होने की जगह मिली है। हजरत मोहतरम तो मैं अब क्या कर रहा था, जो दिल हसद से पाक होता है वो क्या होता है? जन्नती होता है। आप कहेंगे मौलाना वो कैसे, तो सुनिए। हजरत अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं, क्या फरमाते हैं कि एक दिन हम आका की मजलिस में बैठे हुए, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया ऐ मेरे सहाबियों अभी मजलिस में एक शख्स आएगा, अगर तुम्हें जन्नती देखना हो तो उस शख्स को देख लेना। अब्दुल्ला का लाल, आमना का दुलारा, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसकी जमानत लेता है कि वो जन्नती है। कौन है? जन्नती है। बस इतना सुनना था। सहाबा फरमाते हैं हमारी नजरें दरवाजे पर टिक गई, देखने लगे कौन खुश नसीब है वो शख्स जिसे ज़बाने आका ने जन्नती बना दिया। बस चश्मे जदन में एक सीधा सादा इंसान हाथ में चप्पल पकड़े हुए दाखिल हुआ मजलिस में, चप्पल वहीं छोड़ दी, बैठ गया। सादा सा लिबास, देहाती शख्स बैठ गया, आका की मजलिस खत्म हो गई। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं दूसरे दिन मजलिस फिर शुरू हुई। आका ने आज फिर फरमाया ऐ मेरे जानिसारों बस एक ही लम्हे के बाद एक ऐसा शख्स आने वाला है जो जन्नती है, जिसे जन्नती देखना हो वो उसे देख ले। बस सहाबा फरमाते हैं हमारी नजरें दरवाजे पे टिक गई, देखने लगे आज कौन सा शख्स आएगा जिसे ज़बाने सरकार ने जन्नती बना दिया। सहाबा फरमाते हैं बस चंद लम्हों के बाद में वही शख्स जो कल आया था सादा सा लिबास पहने मजलिस में बैठा, आका की मजलिस खत्म हुई, वो शख्स फिर उठ के चला गया। तीसरे दिन आका ने फिर यही सवाल किया सहाबियों से, कहा अगर किसी को जन्नती देखना हो तो वो जन्नती देख ले, वो शख्स चंद ही लम्हों में मजलिस में आने वाला है। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं तीसरे दिन भी वही देहाती शख्स आया, मजलिस में आके बैठ गया, मजलिस खत्म हुई, चला गया। अब हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर इस हदीस में फरमाते हैं कि मेरे दिल के अंदर ये ख्याल पैदा हुआ कि आया कितना बड़ा इताअत गुजार है ये शख्स, कितना बड़ा जिक्र करने वाला होगा ये शख्स कि ज़बाने आका तीन दिन तक इसको जन्नत की जमानत दे रही है। दिल के अंदर ख्याल पैदा हुआ कि चलो इनके मामूलात देखते हैं कि इनके मामूलात क्या हैं, कौन सी इबादत करते हैं ये, कौन सा जिक्र करते हैं ये, कौन सी रियाजत करते हैं ये कि तीन दिन तक कंटिन्यू अवर ब्लॉवेट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैड कि इज ही जन्नती, कि ये जन्नती है।
حضرات محترم دل میں خیال پیدا ہوا، جب وہ دیہاتی شخص چلا نہ مجلس سے تو حضرت عبداللہ ابن عمر بھی پیچھے چلنے لگے اور اس کو پکڑنے کے بعد کہا کہ میں 3 دن اور 3 راتیں تمہارے یہاں گزارنا چاہتا ہوں اگر آپ مجھے اجازت دو۔ اب ان کے دل کے اندر کیا راز چھپا تھا؟ وہ راز یہ تھا کہ میں ان کے معاملات دیکھوں گا، ان کی عبادت دیکھوں گا کہ کتنی بڑی یہ شخص عبادت کر رہا ہے کہ زبان آقا 3 دن تک کنٹینیو اس کو جنتی کہہ رہی ہے۔ حضرات محترم، حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں جب عشاء کی نماز کا وقت ہوا، اذان ہوئی تو یہ شخص نماز عشاء پڑھ کے سویا۔ اب حضرت عبداللہ ابن عمر تو یہ سوچ کے آئے تھے شاید پوری رات عبادت کرتا ہوگا، پوری رات ریاضت کرتا ہوگا، پوری رات مجاہدہ کرتا ہوگا، نہ جانے کون کون سی عبادت ہوگی اس کی۔ لیکن حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں ایک رات دیکھا، عشاء کی نماز پڑھ کے سویا، جب کروٹ بدلتا تو الحمدللہ کہہ دیتا یا سبحان اللہ کہہ دیتا، اس کے بعد جب فجر کی اور تہجد کا وقت ہوتا اٹھتا، تہجد پڑھتا، فجر کی نماز پڑھتا، اس کے بعد اپنے کام پہ چلا جاتا۔ 3 دن یہی معمول۔ اب حضرت عبداللہ ابن عمر سوچنے لگے یار نہ تو یہ کوئی اضافی عبادت کرتا ہے، نہ کوئی ذکر کرتا ہے، نہ ریاضت کرتا ہے، نہ مجاہدہ کرتا ہے، اب ہم اس سے زیادہ عبادت کرتے ہیں، اس سے زیادہ مجاہدہ کرتے ہیں، ہماری عبادت اس کی عبادت کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے، اس کی عبادت تو بہت کم ہے، یہ صرف فرض پڑھ کے تہجد پڑھ کے اپنے معمولات میں لگ جاتا ہے۔ میں نے تو سوچا تھا شاید کوئی اضافی عبادت کرتا ہوگا، کوئی ذکر کرتا ہوگا، کوئی مجاہدہ کرتا ہوگا، مگر ایک طرف آقا کی زبان ہے، ایک طرف اس کا عمل ہے، اب زبان آقا کو دیکھوں یا اس کی عبادت کو دیکھوں؟ حضرات محترم سوچ میں پڑ گئے۔ 3 دن جب گزر گئے نا تو گھر سے جانے لگے، اور گھر سے جانے لگے تو پوچھا اے شخص تم جانتے ہو میں تمہارے گھر کیوں آیا تھا؟ وہ کہنے لگا میں نہیں جانتا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا میں یہ دیکھنے آیا تھا کہ تم عبادت کیا کرتے ہو، ریاضت کیا کرتے ہو، مگر تمہارا تو سیدھا سمپل سا معمول ہے، جتنی فرض نمازیں ہیں ادا کرتے ہو، سوتے ہو تو کروٹ بدلتے ہوئے الحمدللہ یا سبحان اللہ کہتے ہو، 3 دن کنٹینیو جاگ کر کے تمہاری زندگی کا معمول دیکھا ہے، اس سے زیادہ تو تمہاری زندگی کا معمول نہیں ہے، پھر وہ کون سا ایسا عمل ہے جس عمل کی بنیاد پر زبان آقا نے تمہیں جنتی بنا دیا ہے؟ وہ شخص کہنے لگا بھائی اور کوئی اضافی عمل تو میرے پاس نہیں ہے، مجھے یاد بھی نہیں ہے کہ میں کوئی اضافی عمل کرتا ہوں، میں کوئی اضافی عمل نہیں کرتا، بس یہ نمازیں پڑھتا ہوں، ذکر اذکار کر لیتا ہوں جب وقت ملتا ہے، اس کے علاوہ تو کوئی عمل نہیں کرتا۔ اب حضرت عبداللہ ابن عمر جب چلنے لگے، جب چلتے چلتے 5 قدم یا 10 قدم چلے تھے کہ اس شخص نے سوال کیا اور بلایا حضرت عبداللہ ابن عمر کو، کہا ذرا مڑ کے میری طرف آؤ، ایک بات مجھے یاد آ گئی ہے جو میں تمہیں بتانا بھول گیا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر مڑے، مڑنے کے بعد جب اس کے پاس پہنچے، سامنے کھڑے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر اور وہ شخص کھڑا ہے جس کو زبان آقا نے جنتی بنایا ہے۔ وہ شخص کہتا ہے بھائی نمازیں، ذکر و اذکار، اس کے علاوہ میرا کوئی اضافی عمل نہیں ہے، ہاں ایک چیز ضرور مجھے یاد آ گئی ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ کی کائنات میں جو جو چیزیں ہیں یا جتنے انسان ہیں یا جو بھی چیز ہے، ان چیزوں سے کبھی میرے دل میں حسد پیدا نہیں ہوا ہے، میرا دل حسد سے پاک ہے، میں جس چیز کو دیکھتا ہوں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں جس چیز کو دیکھتا ہوں اللہ کی حمد بیان کرتا ہوں، آج تک میرے دل کے اندر کسی چیز کے لیے حسد نہیں آیا۔ اس وقت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ بے شک تیرے اس عمل نے
ने तुझे जन्नती बना दिया है। क्यों? क्योंकि तेरा दिल हसद से पाक हो गया है। तो मैंने कहा था कि जिसका दिल हसद से पाक हो जाता है वो दिल जन्नती हो जाता है। हजरत मोहतरम, इन दिलों से हसद को निकाल फेंकिए, इन दिलों से जेलसी को निकाल फेंकिए, हिकत को निकाल दीजिए, तकब्बुरात को निकाल दीजिए, फिर देखिए कि अल्लाह की रहमतें किस तरीके से बरसती हैं। हजरत मोहतरम, अल्लाह कुरान में फरमाता है, जितना मेरी नेमतों का शुक्र अदा करोगे उतना तुम पर अपनी नेमतों को तराश कर दूंगा। तो शुक्र का मतलब क्या होता है? कि जब अल्लाह कोई नेमत दे तो शुक्र करें, जब किसी दूसरे की नेमत को देखें उस पर भी शुक्र अदा करें। हजरत मोहतरम, और शुक्र का सबसे बड़ा वजीफा क्या है? रिवायात के अंदर आता है, औलिया इकराम फरमाते हैं कि शुक्र हजरात मोहतरम अल्लाह की हमद में है, शुक्र अल्लाह की इबादत में है, शुक्र अल्लाह की रियाजत में है। हजरात मोहतरम, इन दिलों को अच्छा करिए। ये दिल अगर अच्छे हो गए तो शुक्र खुद ब खुद करने लगेंगे। दिल अच्छे नहीं है इसलिए शुक्र की नेमतें या शुक्र के अल्फाज जबान पर नहीं आते। हजरत सुफियान सौरी एक मरतबा हज को जा रहे थे, उनके साथ में एक नौजवान भी चला। जब एक नौजवान चला तो हजरत सुफियान सौरी फरमाते हैं, जब हम हज में पहुंच गए, मक्कतुल मुकर्रमा में आ गए, तो मैंने क्या देखा कि वो नौजवान जो मेरे साथ में आया था, एक कदम उठाता तो दरूद पाक पढ़ता, दूसरा कदम बढ़ाता तो दरूद पाक पढ़ता। यानी जब तक वो दूसरा कदम नहीं रखता था, जब तक के वो दरूद पाक ना पढ़ ले, हजरत सुफियान सौरी फरमाते हैं वो तवाफ कर रहा है तब भी दरूद पढ़ रहा है, वो सफा मरवा पे दौड़ रहा है तब भी दरूद पढ़ रहा है, वो मीना में गया तब भी दरूद पढ़ रहा है, कोई कदम ऐसा नहीं उठाता जिसमें दरूद पाक ना पढ़ता हो। हजरत सुफियान सौरी ने उस नौजवान से पूछा, ऐ नौजवान, ये जो तुम दरूद पाक का अमल कर रहे हो, ये किसी हदीस की बुनियाद पे कर रहे हो या अपनी मर्जी से कर रहे हो? उस नौजवान ने कहा, ऐ सुफियान सौरी, तुम्हारा नाम क्या है? आपने फरमाया, मुझे सुफियान सौरी कहा जाता है। उस नौजवान ने कहा, तो सुनो सुफियान सौरी, मैं ये अमल किसी सुनी सुनाई बात पर नहीं कर रहा हूं, बल्कि हदीस पाक के मुताबिक कर रहा हूं। कहा, वाकया ये था कि इससे पहले एक मर्तबा अपनी माँ को हज पे लाया था, तवाफ करा रहा था अपनी माँ को, मेरी माँ ने यह ख्वाहिश की, बेटा मुझे मक्के के अंदर यानी काबे के अंदर नमाज पढ़ना है। अच्छा, पहले काबे का दरवाजा खुला रहता था, ताबईन तो तबे ताबईन के दौर के अंदर। हजरत मोहतरम, उसकी वालदा ने ख्वाहिश की कि मुझे काबे के अंदर नमाज पढ़ना है। इस नौजवान ने अपनी वालदा को उठाया और काबे के अंदर ले गया। जैसे ही काबे में उसकी माँ ने कदम रखा, नौजवान कहता है, मेरी माँ का चेहरा सिया हो गया, पेट उसका मुतवर्रम हो गया, फूल गया, डरने लगा नौजवान, क्या ये अजाबे इलाही के अंदर मुब्तला हो चुकी है, अब बाहर भी नहीं ला सकता, बाहर लाएगा तो हजरत मोहतरम बदनामी होगी, चेहरा सिया उसकी माँ का, पेट फूल गया। अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, मौला मुझे इस अजाबे इलाही से नजात अता फरमा। इतने में क्या देखता है, सफेद लिबास में एक नूरानी चेहरे वाला आता है, आकर के हाथ का इशारा करता है तो वो चेहरा जो सिया हो चुका था वो रोशन हो जाता है उसकी माँ का। पेट की तरफ इशारा किया, मुतवर्रम पेट अपनी जगह पर आ गया। जब वो शख्स जाने लगे तो इस नौजवान ने पूछा, ऐ आने वाले, बरकतों वाले, रहमतों वाले, तुम कौन हो? आने वाले ने कहा कि मैं तेरा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। हजरत मोहतरम, इस नौजवान से आका ने फरमाया, तेरी माँ मुझ पे कसरत से दरूद पाक पढ़ा करती थी, ये दरूद पाक की बरकत है कि इस दरूद ने मुझे यहाँ बुला लिया है। ये अपने और गुनाहों की बुनियाद पर अज़ाबे इलाही में मुब्तला हो गई थी, लेकिन दरूद पाक की बरकतों से इसके तमाम गुनाह धुल गए हैं। दरूद पाक की बरकत से अल्लाह ने इस पर किया हुआ अजाब डाल दिया है। अब वो नौजवान कहता है, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई नसीहत फरमा दीजिए। आका फरमाते हैं, कोई कदम मत उठाना जब तक के दरूद पाक ना पढ़ लेना। वो नौजवान कहता है, ये कहकर के आका चले गए। उस
उस वक्त से आज तक मेरी जिंदगी का ये मामूल है कि जब तक कोई कदम नहीं उठाता हूँ, जब तक के अपने नबी पर दरूद पाक नहीं पढ़ लेता हूँ। हजरात मोहतरम, दरूद पाक पढ़ के भी शुक्र अदा किया जाता है, और हजरात मोहतरम अल्लाह की नेमतों को याद करके भी शुक्र अदा किया जाता है। शुक्र करिए, दिलों से हसद को निकाल दीजिए, बुग्ज़ को निकाल दीजिए, जेलसी को निकाल दीजिए, और फिर देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें किस तरीके से बरसती हैं। आज का नौजवान या आज का इंसान तो टेक्नोलॉजी को देख रहा है, बस टेक्नोलॉजी के पीछे भाग रहा है, जैसे कल के लोग भागते थे। हजरत बहलोल दाना से किसी एक ने सवाल किया। अच्छा, आजकल इंसान सवाल भी इसलिए करते हैं कि सामने वाले को जलील कर दें। वो सवाल अपनी नॉलेज हासिल करने के लिए नहीं करते हैं, वो सवाल इसलिए करते हैं कि सामने वाले को जलील कैसे किया जाए। और हजरात मोहतरम, ये इंसान कब सोचता है? जब इंसान के दिल के अंदर तकब्बुर पैदा होता है। एक मौलवी था हजरात मोहतरम, सूखा मौलवी, वो उलमा को बहुत परेशान करता था हजरत बहलोल दाना के ज़माने में। ऐसे ऐसे सवाल जिनका जवाब आपसे कोई ताल्लुक न हो। हजरात मोहतरम, और आज के लोग भी बाज़ ऐसे सवाल करते हैं जिनका जवाब से कोई ताल्लुक नहीं होता। अच्छा, ये बताइए, वो आसमान के फला कोने पे वो कौन सा फरिश्ता है जो इतनी तस्बीह करता है? हजरात मोहतरम, कोई सवाल है? अरे सवाल करता तो ये करता, नमाज के अंदर फराइज कितने हैं, वाजिबात कितने हैं, उससे क्या हासिल हो जाएगा? वो जो कोने पे तस्बीह कर रहा है अल्लाह का फरिश्ता, उससे हासिल क्या होगा? हजरात मोहतरम, वो तो रब की इबादत में तस्बीह कर रहा है, हम्द कर रहा है, तुझे उससे क्या फायदा होगा? तुझे तो फायदा तब होगा जब तेरी नमाज अच्छी हो जाएगी, तुझे तो फायदा तब होगा जब तेरा दिल अच्छा हो जाएगा। लेकिन आजकल सवाल भी इसलिए किया जाता है कि सामने वाले को जलील कैसे किया जाए। तो एक मौलवी था, सूखा हुआ मौलवी, वो बड़ा परेशान करे हजरात मोहतरम, और था ईसाई, मुसलमान भी नहीं था, बड़ा परेशान करे उलमा को बेतुके सवाल। हजरात मोहतरम बहलोल दाना से एक मरतबा मुठभेड़ हो गई। जब हजरत बहलोल दाना से मुठभेड़ हुई तो बहलोल दाना से भी उसने सवाल कर दिया। वो पहला सवाल करता है कि अगर खुदा है तो नजर क्यों नहीं आता? खुदा है तो नजर क्यों नहीं आता? आज की न्यू जनरेशन भी इन तमाम चीजों को सोच रही है और वो सवाल पैदा कर रहे हैं कि अगर खुदा है तो खुदा नजर क्यों नहीं आता। दूसरा सवाल उसने किया, दूसरा सवाल ये किया कि अगर सब कुछ शैतान करता है, सब कुछ शैतान ही करता है, तो फिर आखिरत में इंसानों को सजा क्यों दी जाएगी? अगर सब कुछ शैतान करता है तो आखिरत में इंसानों को सजा क्यों दी जाएगी? और तीसरा सवाल उसने ये किया कि जब शैतान आग से है और आप लोग कहते हो कि शैतान को भी जहन्नम में डाल दिया जाएगा, तो जहन्नम के अंदर भी आग होगी और शैतान भी आग से है, तो आग आग को कैसे जला सकती है? आग आग को कैसे तकलीफ दे सकती है? आग आग को कैसे परेशान कर सकती है? हजरत मोहतरम, हजरत बहलोल दाना के सामने एक मट्टी का ढेला पड़ा हुआ था, उठाया हजरत बहलोल ने। ये दुनिया का ऐसा दीवाना है जो दुनिया के तमाम इंसानों से सबसे ज्यादा अकलमंद था। हिस्ट्री के अंदर आया है कि ऐसा दीवाना जो दुनिया के इंसानों से सबसे ज्यादा अकलमंद, उसको तारीख बहलोल दाना के नाम से जानते। सामने मट्टी का ढेला पड़ा, उठाया और ताक के निशाना मारा तो उस ईसाई आलिम के सर पे लगा। जैसे ही लगा उसके सर से खून बहने लगा। जब खून बहा तो चीखने लगा, चिल्लाने लगा, बहलोल ये क्या कर दिया? अब तो तेरी शिकायत जाकर के बादशाह के दरबार में करूंगा, मेरा सर दर्द से फटा जा रहा है, ये तूने मट्टी का ढेला मारा है कि मुझ पर जुल्म कर दिया है। हजरात मोहतरम चीखता हुआ काजी की अदालत में पहुंचा, और जाने के बाद हजरत बहलोल भी पीछे पीछे काजी की अदालत लगी है। सामने जाकर के काजी से कहने लगा, ये खड़ा है बहलोल जिसको तुम दीवाना कहते हो, इसने मुझे मट्टी का ढेला मार के जख्मी कर दिया है। मेरे सर से रिसा हुआ खून इस चीज की अलामत है कि इसने मुझे मट्टी का ढेला मारा है। काजी ने कहा, ये बहलोल नहीं कर सकता, ये तो बहुत सादा सीधा इंसान है। काजी ने पूछा, क्या बहलोल तुमने ही मट्टी का ढेला मारा है? हजरत बहलोल ने कहा, हाँ मैंने ही मट्टी का ढेला मारा है। कहा, क्यों? कहा, ये बेतुके सवाल करता था, बस इसके तीन सवालों का जवाब मैंने इसी मट्टी के ढेले से दे दिया है। काजी साहब ने पूछा, क्या सवाल कर रहा था? कहा, इसी से पूछिए। कहा, तेरा पहला सवाल क्या था?
कहने लगा सवाल था, जब खुदा है तो नजर क्यों नहीं आता? खुदा है तो जोर से बोलिए, नजर क्यों नहीं आता? पलक के बहलोल दाना ने जवाब दिया, ये शिकायत किस चीज की करने आया है? काजी कहने लगे, तुमने ढेला मारा, इसका सर दर्द से फटा जा रहा है। काय से? दर्द से फटा जा रहा है। बहलोल ने कहा, जरा इससे पूछिए मुझे दर्द दिखाए, मुझे दर्द दिखाए, या मुझे अपनी बॉडी के अंदर वो ऑर्गन्स दिखाए जो माइक्रोस्कोप से भी नहीं देखे जा सकते। अगर ये दर्द दिखा दे, मैं इसे खुदा दिखा दूंगा। कहा दर्द नहीं दिखाया जा सकता, तो कहा खुदा है मगर दिखाया नहीं जा सकता। वो मैशर के मैदान में जब अपने जलवे बिखेरेगा तो हर वो आंख मैशर के मैदान में उस खुदा को देखेगी, मगर खुदा है। जिस तरीके से तू दर्द नहीं देख सकता, इसी तरीके से तेरी ये आंख भी खुदा नहीं देख सकती। पहले सवाल का जवाब मिल चुका था। काजी ने कहा, ये दूसरा सवाल क्या करता था? कहा दूसरा सवाल ये करता था कि जो करता है वो शैतानी करता है, फिर मैशर के मैदान में इंसानों को सजा क्यों मिलती है? यही दूसरा सवाल था, जो करता है शैतान करता है, फिर मैशर के मैदान में काय को इंसानों को अल्लाह तबारक व तआला सजा देता? काजी से कहने लगे, बहलोल ये जो मैंने काम किया है मैंने थोड़ी किया है, तो शैतान ने किया है। भाई यही तो कहता है कि जो भी करता है वो शैतान करता है, तो मट्टी का ढेला मैंने थोड़ी मारा है, शैतान ने मारा है। बकौल इसके कि जो भी करता है वो शैतान करता है। दूसरे सवाल का जवाब भी मिल चुका था, पलट के आया तीसरे सवाल की तरफ। जब शैतान आग से पैदा है तो जब वो जहन्नम में जाएगा तो आग आग को कैसे जला सकती है, कैसे परेशान कर सकती है, कैसे तकलीफ दे सकती है? बहलोल ने कहा, जरा इससे पूछिए इसको क्या मारा गया। वो कहता है, मुझे मट्टी का ढेला मारा। तो कहा, मट्टी का ढेला मारा तो तकलीफ बर्दाश्त नहीं हो रही, तेरा जिस्म काय से बना है? कहने लगा, मट्टी से। तो जब मट्टी मट्टी को तकलीफ दे सकती है तो आग आग को तकलीफ कैसे नहीं दे सकती? हजरात मोहतरम, ये खुदा की कुदरत है कि वो आग से पैदा करे लेकिन आग से आग ही को अजाब दे सकता है। तेरा और मेरा जिस्म मट्टी का है, जरा पटक के कोई मारे तेरे मेरे जिस्म पे मट्टी का ढेला तो बिलबिला के उठ जाते हैं, तो मट्टी से मट्टी को भी तकलीफ होती है। ये खुदा की कुदरतें हैं लेकिन अंध भक्तों के समझ में कभी नहीं आती। अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी कुदरत कामला समझने और उस पर सही से अमल करने और अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करने की तौफीक मरहमत फरमाए। आमीन आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ذنبٍ خطيئةٍ وأذنبته وأتوب إليه। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीका लह, वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुह।